फजर की नमाज सबसे पहले अल्लाह के नबी और इस दुनिया के सबसे पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने पढ़ी थी, और ज़ोहर की नमाज सबसे पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पढ़ी थी, और असर की नमाज सबसे पहले अल्लाह के पैगंबर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने पढ़ी थी, वही यूनुस अलैहिस्सलाम जिनकी हिफाजत अल्लाह ने मछली के पेट में भी की थी। और मगरिब की नमाज सबसे पहले हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने पढ़ी थी, और इशा की नमाज सबसे पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पढ़ी थी, वही मूसा अलैहिस्सलाम जिन्हें फ़िरौन चाहकर भी नहीं पकड़ सका। और तहज्जुद की नमाज सबसे पहले हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पढ़ी थी। और मैं अपनी नबी की तारीफ में क्या कहूँ, क्योंकि आपकी इजाज़त के बगैर तो मौत भी अंदर नहीं आती।